हेलो दोस्तों, कई बार आपके जोड़ों से चलते समय, बैठते समय, खड़े होने पर या एक्सरसाइज करते समय कई बार कट कट की आवाज़ आती है, या फिर आप किसी भी जॉइंट्स को बार बार मूवमेंट करते हैं तो उसमें से कट कट की आवाज़ आती है। इसका मुख्य कारण है आपके शरीर में वायु की वृद्धि होना, अर्थात वात प्रकोप हो जाना। ये किसी भी उम्र में हो सकता है। ये परेशानी ज़्यादातर उन लोगों में पाई जाती है जो दुबले पतले हैं, या फिर ज़्यादातर उन लोगों को होती है जो ज़्यादा एसी में रहते हैं, या जिनका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो ख़राब रहता है, या डाइजेशन से रिलेटेड कोई ना कोई परेशानी उन्हें बनी रहती है, जो अक्सर खड़े होकर पानी पीते हैं। उन सभी में यह प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलती है। या फिर जो लोग अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा चने, छोले, राजमा, फास्ट फूड, ऑयली, स्पाइसी, मैदे से बने हुए आइटम, बर्गर आदि का अधिक मात्रा में सेवन करते हैं, उन लोगों को भी ये परेशानी देखने को मिलती है। इस परेशानी का दूसरा मुख्य कारण है शरीर पर ऑयल नहीं लगाना। जब आप शरीर पर ऑयल नहीं लगाते हैं तो आपके जॉइंट्स के कार्टिलेज खिंचने लगते हैं, जिससे जॉइंट्स में आपस में घर्षण होता है, जिससे कट कट का साउंड आना शुरू हो जाता है। आपने कई बार देखा होगा, या आपके परिवार में जो भी लोग डेली शरीर में ऑयल का यूज करते हैं, वो लोग इस परेशानी से काफ़ी हद तक बचे रहते हैं। इसलिए डेली शरीर पर तेल लगाना आवश्यक है, जिससे आपके जॉइंट्स हेल्दी रहेंगे और लंबे समय तक वो स्वस्थ बने रहेंगे। आइए जानते हैं आपके लिए कौन सा ऑयल सबसे ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। इसमें सबसे अच्छा तेल जो है वो तिल तेल को माना गया है, लेकिन जिन लोगों की पित्तश प्रकृति है, या जिन्हें ज़्यादा पसीना आता है या ज़्यादा गुस्सा आता है, वह नारियल का तेल का भी यूज कर सकते हैं। उनके लिए नारियल का तेल सबसे श्रेष्ठ माना गया है। तेल लगाने का सबसे सही टाइम सुबह के समय खाली पेट बताया गया है, और आप 10 से 15 मिनट तक डेली ऑयल लगाकर उसके कुछ टाइम बाद आप नहा सकते हैं। आप इसका प्रयोग डेली करें, जिससे आपके जॉइंट्स हेल्दी व लंबे समय तक स्वस्थ बने रहेंगे। आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा, ये हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशंस, आपकी स्वास्थ्य से संबंधित जानकारियाँ मिलती रहें।